बेस्ट कार वैक्यूम क्लीनर। एक चीज ध्यान से सुनो, दो टाइप के वैक्यूम क्लीनर आते हैं। पहला जिनको आप डायरेक्टली प्लग इन कर सकते हो और आपके काम करना शुरू करेंगे। दूसरा बैटरी ऑपरेटेड जो रिचार्जेबल भी होते हैं। 15 से ज्यादा मॉडल्स को साइड बाय साइड कंपेयर करने के बाद मैं आपको 4 बेस्ट मॉडल बताऊंगा जिनको आप डायरेक्टली कंसीडर कर सकते हो बिना किसी कंफ्यूजन के। अगर आपको डायरेक्टली प्लग इन करने वाला वैक्यूम क्लीनर चाहिए तो आपके पास दो बेस्ट चॉइस होती हैं। पहला है बॉशर 2003, 140 वॉट का वैक्यूम मोटर है, 5000 का पावरफुल सक्शन आपको मिल जाता है, 2 लेयर HPPA फिल्टर आपको मिल जाता है, इंक्लूडिंग इसमें वेट और ड्राई दोनों टाइप की वेस्टेज को सक कर पाओगे। ऑन ऑफ बटन आपको मिल जाता है, 3 नोजल अटैचमेंट है, कलेक्शन इसमें कंटेनर भी आपको देखने को मिल जाता है और इसकी केबल जो है 5 फीट लंबी है जो कि काफी इनफ होती है। 1 साल की वारंटी है, 4 स्टार रेटेड है, 2300 से ज्यादा रेटिंग्स है, 16,098 रुपए। वन ऑफ द बेस्ट वैक्यूम क्लीनर है कार्स के लिए जो कि डेफिनेटली आपको कंसीडर करना ही चाहिए। जो दूसरी बेस्ट चॉइस है वो है यूरेका फोर्ब्स कार। 100 वॉट का पावरफुल मोटर है, पावरफुल सक्शन इसमें मिल जाता है, काफी कंफर्टेबल एंड लाइट वेट डिजाइन के साथ आता है। इसके फिल्टर्स को भी आराम से वॉश कर पाओगे। 3 डिफरेंट एसेसरीज इसमें साथ में आपको मिलती है। इनबिल्ट LED टॉर्च आपको देखने को मिलती है और 3 मीटर लंबी पावर कॉर्ड है। 1 साल की वारंटी है, 4 स्टार रेटेड है, 1400 से ज्यादा रेटिंग्स है और 2098 के बजट में वन ऑफ द बेस्ट चॉइस है। इन दोनों में से कोई भी एक परचेस कर सकते हो। रिचार्जेबल बैटरी के साथ अगर आपको वैक्यूम क्लीनर चाहिए था तो लायरबो कार वैक्यूम वन ऑफ द बेस्ट चॉइस है। पोर्टेबल कॉर्डलेस क्लीनर है ये, 150 वॉट का पावरफुल मोटर मिल जाता है, 7000 PA का स्ट्रॉन्ग सक्शन है, डुअल फिल्ट्रेशन सिस्टम भी मिल जाता है। इसमें 4000 mAh की बैटरी है जो कि रफली 20 से 30 मिनट आराम से चल जाएगी। 3 नोजल अटैचमेंट आपको मिल जाते हैं, सेपरेट बॉक्स मिला है डस्ट कलेक्शन के लिए। 1 साल की वारंटी है, 4 स्टार रेटेड है, 449 से ज्यादा रेटिंग्स है, 2890 के बजट में वन ऑफ द बेस्ट रिचार्जेबल वैक्यूम क्लीनर है जिसको आप कंसीडर कर सकते हो कार्स के लिए। इसी सेगमेंट में आपको अगारो HBC 1081 भी मिल जाता है। इसमें भी 100 वॉट का आपका पावरफुल मोटर है। इसमें कॉपर मोटर आपको देखने को मिलता है, ये बहुत अच्छी चीज है। 5500 PA का पावरफुल सक्शन आपको मिलता है, स्टेनलेस स्टील फिल्टर है, डिटेचेबल और वॉशेबल भी है, आराम से कर पाओगे। 2800 mAh की रिचार्जेबल बैटरी है, 4 घंटे चार्ज करने पे 20 मिनट का बैकअप आराम से मिल जाएगा। 3 एसेसरीज आपको एक्स्ट्रा मिलती है, साथ में स्टोरेज बैग भी। 4.5 मीटर के लॉन्ग कॉर्ड आपको मिलती है। 1 साल की वारंटी है, 4.2 स्टार रेटेड है, 643 से ज्यादा रेटिंग्स है, 2970 रुपए के बजट में वन ऑफ द बेस्ट रिचार्जेबल कार वैक्यूम क्लीनर है जिसको आपने डेफिनेटली कंसीडर करना चाहिए। अगर अभी भी कंफ्यूजन है, रिचार्जेबल वैक्यूम क्लीनर आपको चाहिए तो लायरोबो कार वैक्यूम या अगारो HBC 1081 इन दोनों में से कोई भी कंसीडर कर लो। और प्लग इन वाला अगर आपको बेस्ट वैक्यूम क्लीनर चाहिए कम बजट में तो बॉशर 2003 बेस्ट चॉइस है। यूरेका फोर्ब्स को भी कंसीडर कर सकते हो, एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन के साथ आता है।